अक्सर आपने कई ट्रकों के पीछे हॉर्न ओके प्लीज लिखा हुआ जरूर देखा होगा और आपने ये सोचा भी होगा कि आखिर इसका क्या मतलब होता है। आपको बता दो ये नियम तब बनाया गया था जब गाड़ियों में पेट्रोल या कैरोसिन डाला जाता था और कैरोसिन वाली गाड़ियों में आग बहुत जल्दी लग जाती थी, इसलिए गाड़ियों पर हॉर्न ओके प्लीज लिखना शुरू किया गया, जिससे कोई भी गाड़ी एक दूसरे के नजदीक हो तो वो हॉर्न बजाए ताकि गाड़ियों के बीच में सेफ डिस्टेंस बना रहे और आग ना लगे। बता दें आपको आज के समय में इसके मतलब में थोड़ा बदलाव किया गया है। इसमें हॉर्न लेफ्ट में, ओके सेंटर में और प्लीज राइट साइड में लिखा होता है। इसका मतलब अगर आप लेफ्ट साइड से ओवरटेक करना चाहते हैं तो हॉर्न बजाए, अगर आप ओवरटेक नहीं करना चाहते तो सेंटर में रहे, इसलिए सेंटर में ओके लिखा होता है। राइट साइड में प्लीज इसलिए लिखा होता है कि अगर आपको राइट में ओवरटेक करना है तो आप ट्रैफिक नियमों को ध्यान में रखकर ओवरटेक कर सकते हैं।